दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर इंग्लिश विद मनदीप। दोस्तों एक काम तो आपने अपने जीवन में जरूर किया होगा। हो सकता है आप उस काम को अभी भी करते हो। जी मैं उंगलियों को चटकाने की बात कर रहा हूँ। बिल्कुल कुछ इस तरह। क्या आपने कभी सोचा है कि इसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं? इसको कहते हैं क्रैक योर फिंगर्स या क्रैक योर नकल्स। यूजेस आई क्रैक माई फिंगर्स या नकल्स व्हेनेवर आई फील बोर्ड। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। मिलते हैं अगली वीडियो में। शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much.